हम लोग का मोटर स्टार्ट हो गया। हो गया। ये लीक है, यहाँ पर लीक है। रुक जाए। पानी कैसा? अभी गंदा है, 2-3 4 दिन में चल रहा है, पूरा पूरा गंदा निकल रहा है। ऑफ कर दीजिए, तो चलने दीजिए। नहीं लीकेज। हाँ उस पर पटाइए, उस पर बीम पर देखिए उसका विंडो पर नहीं जाए। नहा लिया फर्स्ट बार हम लोग को पानी से नहा लिया अभी। देखिए देखिए पानी का हो गया, बंद कर दीजिए। पानी का क्वालिटी कैसा है।